देखिए पंखे की आज रिवाइंडिंग कर रहे हैं। 2 फैन इधर हम कर चुके हैं और तीसरा फैन भी लगभग अंदर का कॉइल हम पूरा इसको भर दिए हैं और एक कॉइल इसमें शेष बचा हुआ है। मशीन को चालू करिए, ये भी कंप्लीट हो जाता है। ये देखिए इसमें 380 राउंड इसमें भरा जा रहा है। एक ये देखिए कंप्लीट हो गया। ये पंखा जो है कंप्लीट करके इसको अब इसमें स्लिप लगा के ग्राउंड चेक करके इसके बाद बाहर का कॉइल इसको हम भरते हैं बस।